हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गाजर की खीर की रेसिपी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और साथ में इसको बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए जल्दी से रेसिपी शुरू करते हैं। ये मैंने ले लिए 400 ग्राम गाजर, जिसको मैंने धुलकर अच्छे से ग्रेट कर लिया है और एक साइड गैस पे रख दिया है दूध को बॉयल कर लेंगे। और यहाँ पर मैं आधे लीटर दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ और दूसरी साइड रख देंगे कढ़ाई और उसमें डाल दिया है 2 चम्मच देसी घी को मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट हो गया है तो इसमें जो हमने गाजर ग्रेट करके रखी थी वो डाल देंगे। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसको ढककर 3 से 4 मिनट के लिए पकने देंगे। गैस को मैंने मीडियम पे कर दिया है। इधर दूध को चेक कर लेंगे। दूध बॉयल हो चुका है तो इसको हम और बॉयल होने देंगे, जिससे हमारी खीर गाढ़ी गाढ़ी बनेगी। जितना अच्छा दूध बॉयल होगा। इधर हमारी गाजर भी अच्छे से पक चुकी है। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना चेंज हो गया है और इसका अमाउंट भी कितना कम हो गया है। अब इसको हम 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। इससे क्या होता है फ्रेंड्स, एक तो इसका जो एक्स्ट्रा पानी होता है वो भी जल जाता है और इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है। तो अब हमारी गाजर अच्छे से भून चुकी है और इसका एक्स्ट्रा पानी भी जल गया है। अब हम गाजर को दूध में मिक्स कर लेंगे। दूध भी अच्छे से पक गया है। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे चीनी। तो ये आधी कटोरी चीनी मैं इसमें डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी को डालिए, क्योंकि गाजर भी मीठी होती है तो आप उस हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। जैसे आपको मीठी, अगर आप ज़्यादा मीठी खाना चाहते हैं तो ज़्यादा मीठा कर लें, अगर कम खाते हैं तो कम मीठा करें। अब हम इसको बीच बीच में चलाते हुए तब तक पकाएंगे जब तक कि अच्छे से गाढ़ी ना हो जाए। मतलब अभी आप देख सकते हैं कि ये दूध अलग है और गाजर अलग है। तब तक हमें इसको पकाना है जब तक ये दोनों आपस में गाढ़ी ना हो जाए। अब हमारी खीर अच्छे से गाढ़ी हो गई है, मतलब एक दूसरे में अच्छे से हिल मिल गई है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। तो आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हो आप इसमें डाल सकते हैं। अब इसको हम 2 मिनट के लिए और पकने देंगे। अब लास्ट में हम इसमें डाल देंगे इलायची का पाउडर। यहाँ मैंने 3 से 4 इलायची को कूट लिया था, जिससे इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप नहीं डालें। अब हमारी खीर बनकर तैयार हो गई है तो गैस को बंद करेंगे और इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप चाहें तो इसे गर्मा गर्म खाएं या फिर इसे ठंडा करके खाएं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अगर आपको हमारी ये खीर की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे इस तरह की आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। थैंक यू।